हेलो, अ वेरी गुड आफ्टरनून एवरीवन। और मेरे क्राफ्ट लवर्स, कैसे हो आप? तो आज हम सीखने वाले हैं डेकोपेज आर्ट। तो डेकोपेज आर्ट जनरली डेकोपेज पेपर से किया जाता है, बट एज हम लोग सब लॉकडाउन पीरियड में हैं, तो मैं आपको डेकोपेज आर्ट न्यूज़पेपर या फिर मैगजीन्स के पेजेस से दिखाऊंगी कि किस तरह से करते हैं। एंड डेफिनेटली एज आई टोल्ड यू, आई हैव मैंशनड द मटीरियल्स रिक्वायर्ड, कि एक फ़ोटोग्राफ हो अगर आपका या आपकी फैमिली का, या आप किसी को भी जिसको आप एक गिफ्ट करना चाहते हो, तो वो आप अपने साथ रख सकते हो इस पर्टिकुलर आर्ट में। आई शो यू फ्यू ऑफ माई डेकोपेज आर्ट। सी हाउ इज़ दिस, इज दिस लुकिंग ब्यूटिफुल? दिस इज़ वन ऑफ माई डेकोपेज आर्ट विच आई डिड यूजिंग न्यूज़ पेपर एंड देन पेंटेड ऑन दैट। इट्स डन ऑन अ पीस ऑफ कैनवस। Okay. This one I have posted it along with my session workshop details. This is a piece of bottle. This particular thing is done using a decoupage paper. And few of my creativity, I have used marker pen to draw something, few highlights and all. Okay. Just check. This I did for Mother's Day special. Okay. Is this visible to everyone? Okay. One more I'll show you. This one. This is also decoupage art. So this is a bit colorful. Today we'll do as per our photograph is. The color of the photograph will decide on the background of the bottle. Okay. So let's start. I have taken this plain glass bottle. This is Kisan bottle. Okay. So first thing what we are going to do, I asked you all to have acrylic color because acrylic color goes very good with glass. So we'll have this acrylic color. I have flash acrylic color, I'll use that. So first what we are going to do, we are going to use white acrylic color. Okay, I'll just paint the entire bottle white using this acrylic color and sponge. If you don't have sponge, you have brush, you can use that also. Guys, I hope you guys are enjoying my sessions. The competition for the art, for the dot painting, just check guys what I'm doing. I'm just dabbing. I just took direct, I'm taking the colors directly. I had queries, people asking me, did you mix water? But for acrylic color, right now for this particular time, I'm not mixing color. I'm directly taking it from the bottle, just dipping this and taking it, okay? So just check this, just dab, you'll get this effect. Okay, आपको ये पूरे बॉटल में करना है. If guys who are doing it along with me, just do it, the outcome of this will be very beautiful and this particular waste bottle will turn out to be one of the artifacts of your house. You can use plastic bottles also, no problem. Am I clear, Nitin? You can use plastic bottles also, but for plastic bottles again you will be needing colors which stay on acrylic, this on bottle, and for plastic also you will be needing acrylic color because watercolor or poster colors, I'm really sorry guys, won't go with this art. So if right now you don't have it, just sit back, relax, see me watching, just watch me doing this art and I'm sure you'll love it. And whenever this lockdown period gets over, just rush to the stationery shop and get these acrylic colors, canvases and try my arts. And I was talking about my this sessions, dear. All my sessions are going to be there from 3:30 onwards only, and the sessions which I've already completed, that is the dot art and the abstract tape art, the art competition is still on, so you guys can take part. You guys can ping me on my number for details. The details, actually I have mentioned it on my page how you can go about. I'll still mention it again, no problem on that. You just have to take part
and the competition is on till 15th of May. I've extended the time period as people were asking me details on how to go about, and people are not having stuff at home, so they just wanted me to wait for some time as they were really interested to take part. So I'll be waiting for them, no problem. Till 15th you have these competitions open. You can take part in any of the competition. Per competition you just have to pay 150 rupees. You have to Paytm me, and then the winners will win. They are going to win cash prizes. I've already declared coffee painting art competition winners, though I have not posted it still on Facebook because few people were having issues. But yeah, today I'm going to post pictures of the winners, and it was really very nice, you know, watching people do this coffee art. Guys, see, are you seeing? I'm just dabbing it. I've just covered this entire bottle using this white color, white acrylic color. This is the sponge, you know. This is the sponge. Normal sponge. हम लोग बर्तन जैसे धोते हैं. अभी हम lockdown period में आधा time वही कर रहे हैं. I know. तो आप वो use कर सकते हो. अगर आपके पास वो नहीं है, आप normal brush use कर सकते हो. आप brush से भी paint कर सकते हो. No need of giving this effect. ये effect से थोड़ा look अच्छा आता है, इसलिए I'm giving it. And acrylic color जल्दी dry out हो जाएगा, इसलिए भी. जहाँ ज़्यादा कलर है आप जस्ट उसको डैप डैप करके थोड़ा सा फिगर आउट कर लीजिए. जस्ट यूज़ क्लॉथ पीपल, कोई भी रफ क्लॉथ आप प्लीज़ अपने पास रखिएगा, बिकॉज दिस आर्ट विल रियली मेक यू गो डर्टी, बट डर्टी ना गुड सेंस. जब तक हाथ गंदे नहीं किए तब तक कोई पेंटिंग कंप्लीट नहीं होती. So just see if people have done. This is done. Just keep this aside. Okay. Close your bottle. Wait, I'll show it to you. Guys, see. I've just covered. Just check if you have, you know, agar kahin break ya ho, tab wapas se thoda sa kar sakte ho. Okay. Now, the most important thing, after this is done, just keep it aside, let it dry. This will take 10-15 minutes to dry it out. Okay, I'm just keeping this aside. Just wipe your hand. Okay, now the important thing is that, guys, see, guys, I had these magazine papers, magazine papers cutouts. Okay, see, just see, these were the colorful magazine paper cutouts. I have so many cutouts. You can also have newspaper cutouts also, but newspaper ka paper thoda sa kam colorish tha, to means it was a wheatish kind of, to maine liya nahi, so I preferred magazine papers. See, I have just had the cutouts in magazine. Okay, see, now I'll tell you how to cut out these papers. जब वो dry होता है तब तक हम अपना paper cut out complete करते हैं. These were the magazines I just used. See, these were the colorful magazines जिसको मैंने अपने craft के लिए use कर लिया है. अब ये magazine में आप देखोगे ये part पूरा colored है, but मुझे ये greyish part चाहिए. Okay, तो what I'll do, I'll just tear it and use your hand here. No scissor. Okay, आप जितना रफली इसको करोगे उतना अच्छा और उतना ब्यूटीफुल इफेक्ट दिखेगा. सी, वी डोंट वांट दिस ग्रीन पार्ट, आई विल जस्ट रिमूव. ओके, ओके, दिस इज वन पीस ऑफ पेपर. आप एक बार कोई भी शेप में काट के रखो, बाद में हमें बॉटल में जिस तरह से डालना है, अगर छोटा है तो छोटा, तो उस हिसाब से हम कटिंग वापस से करेंगे. एक बार हम पेपर को इस तरह से कटिंग कर करके रखने वाले हैं. ठीक है, सिमिलरली दिस इज वेस्ट, यू कैन कीप इट असाइड. सी, आई फाइंड दिस पार्ट ऑल्सो. ओके, आई जस्ट कीप दिस. ओके, सिमिलरली सी, आई हैव यूज्ड मोस्ट ऑफ द पेपर पार्ट. सिमिलरली दिस पार्ट इज प्रिटी ओके. एंड वन मोर थिंग गाइस, सी दीज लेटर्स, बिग लेटर्स, इफ यू फाइंड दैट इज ग्रे इन कलर,
Am I visible, guys? Is it okay? See, guys, this letter, the letter bold boldly, which are जो लिखा हुआ है जो letters, आप उसको भी ले सकते हो. वो भी बहुत अच्छा effect लाएगा. Like मैंने इसमें आपको, मैं आपको दिखाती हूँ in this painting. Just check this. ये bold letter दिख रहा है. ये मैगजीन का कटआउट का ही बोल्ड लेटर है. लेट इट गो एज इट इज़. ये इफेक्ट्स अच्छे दिखते हैं, थोड़ा सा वाइब्रेंट दिखता है. यू अगर आपको नहीं मिल रहा है, लाइक न्यूज़पेपर्स में नहीं होंगे, हिंदी में होगा, चलेगा, नो प्रॉब्लम. आप हिंदी वर्ड्स भी ले सकते हो. मेरे पास थे तो मैंने मैगजीन्स का ले लिया. हाँ, सी हियर. ओके, पीछे कलरफुल है, चलेगा. मुझे आगे का पार्ट चाहिए. मोनिका, नेहा, यू गाइज आर वेलकम. सी, आई एम जस्ट कीपिंग दिस असाइड. गाइज, मैंने कटिंग करके रखी थी थोड़ी, तो दीज आर फ्यू ऑफ द पेपर्स आई हैव हैड. ये ऐसा पार्ट भी चलेगा, हम रख सकते हैं अपने पास. सी, आई हैव फ्यू कटआउट्स. ओके, सी हियर, यहाँ पे ये बहुत बोल्ड है, तो दिस विल डेफिनेटली हेल्प मी आउट. ओके, guys, am I visible? Because today I have changed my camera position as people had this thing ki aap left handed ho ya aapka clear nahi tha this thing, so maine camera ko ulta rakha hai. So guys, I won't be able to read your messages right now. I'll reply to it after my session is over. Definitely I'll read all your queries. So right now you just follow me, guys. मैं थोड़ा कोशिश करूँगी मैं आप लोग को रिप्लाई कर सकूँ अभी. सो गाइज, ओके, आई एम ऑलमोस्ट डन. आई डोंट नीड मच राइट नाउ. सी, आई जस्ट गॉट दिस ब्यूटिफुल दिस थिंग, बिल्डिंग द नेशन ऑफ आर ड्रीम. बिल्डिंग द नेशन ऑफ आर ड्रीम. ओके, सो building the nation of our dream. Okay, so here I can have, if you are putting a paper of your you know, agar aap photograph couple ka laga rahe ho, to building our dreams you can take. Like maine apne jo photo use kiya hai, mujhe uske liye of our dreams chahiye hoga. I'll just use this part. मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अपने अकॉर्डिंग वर्ड्स ले सकते हो फ्रॉम मैगजीन्स एंड पेपर्स, लाइक ए एस सी. तो आप आर्ट, आप ए आर टी है, तो आप आर्ट क्रिएट कर सकते हो. आप इस लेटर्स का नाम निकाल सकते हो. नैपकिन्स, या यू कैन यूज़ नैपकिन्स ऑल्सो, बट नैपकिन्स जनरली वाइट में होते हैं. कलरफुल नैपकिन्स ऑल्सो विल डू, बट कलरफुल नैपकिन्स के भी दो या तीन लेयर्स होते हैं, तो वो लेयर्स निकालने होंगे. आई शो यू इफ आई फाइंड वन. नैपकिन का जो पेपर होता है, आप देखोगे अगर आप उसको धीरे से टेयर करोगे, तो उसमें तीन लेयर्स होते हैं. ये तो प्लेन नैपकिन है, इसमें आई डोंट थिंक सो होगा. There are three layers of napkin, you know, guys. I'll show you the decoupage paper, how it goes. Napkins you can definitely use. You can stick this napkin in a crushed way. आप crush way में करके use करके चिपका सकते हो. And then ऊपर से उसमें shade दे सकते हो, उस पर photographs लगा सकते हो, वो भी कर सकते हो आप, no issues. ये basically newspaper का art दिखाने का मुझे, मेरा motive ये था कि ताकि मैं जो alphabets, जो letters लिखे हुए हैं ना, उसका उभार मैं आपको दिखा सकूँ, उसका जो effect है वो दिखा सकूँ. आप कोई भी normal papers भी use कर सकते हो, आप ऐसे भी decorate कर सकते हो. तो वेर इज माई ड्रीम. ओके, आर ड्रीम इज हियर. आई हैव जस्ट केप्ट दिस असाइंड एंड आई एम टेकिंग दिस बिल्डिंग. ओके, ओके गाइस, दिस इज डन. जस्ट एंड आई एम नॉट यूजिंग सीजर. माइंडेड पीपल डोंट यूज सीजर राइट नाउ. सीजर्स हमें वो एकदम स्ट्रेट स्ट्रेट कट्स मिलेंगे, वो नहीं चाहिए. जस्ट कीप वेस्ट पेपर हियर. आई हैव दिस ए ओवर हियर. आई कैन यूज दिस ऑल्सो. I'm just keeping, you know, it's not necessary. मैंने जो भी कट किया है मैं सारे यूज़ करने वाली हूँ. वो मैं जब बनाऊँगी तो मैं देखती जाऊँगी, बट फॉर टाइमिंग एक बार पेपर हम स्टेयर कर रहे हैं, तो आई एम जस्ट कीपिंग
I'm just keeping. Okay, so guys, this is almost done. Okay, now we'll come out with our photograph. See here, I have this beautiful photograph of me and my husband. So I'm taking this photograph, black and white effect. So I'll tear this photograph in a particular shape and I'll use it on my bottle. Is this clear? See guys, here I am using a scissor because यहाँ पे मुझे थोड़ा सा शेप में लाना होगा. Okay, keep this aside. Just put it in a particular shape. गाइस मैं ये पहले भी करके रख सकती थी बट आई थॉट कि आप लोग को दिखा दूं कि पेपर फोटोग्राफ्स आप यूज़ कर रहे हो तो उसको कैसे आपको यूज़ करना है. गाइज दीज फोटोग्राफ्स आई हैव प्रिंटेड इट ऑन अ पीस ऑफ पेपर. तो आप फोटो पेपर यूज़ करोगे वो थोड़ा थिक होता है तो ये पेपर में है तो वो ईजिली थोड़ा सा ईजी वे में स्टिक हो पाएगा. ओके सो गाइज वी हैव गुड नंबर ऑफ कलेक्शंस ओवर हियर. आप मैं एक काम करूँगी, मैं सारे लेटर्स वाले एक जगह रखूँगी. दिस इज़ द थिंग, दीज आर द स्टफ विच इज़ रेडी विथ मी राइट नाउ. ओके इज दिस विजिबल टू यू एवरी वन? जस्ट चेक. See, okay? I'll just check if my bottle is dry. Okay. It's still a bit wet. Okay. I'll let this dry for 2-4 minutes. If you are in a hurry, आपको किसी को gift करना, आप dryer use कर सकते हो. आप just dryer use करके आप इसको dry out कर सकते हो. Okay guys, so next is, I asked you for a plate. To mix the Fevicol. Okay, just pour it. Guys, टेंशन मत लीजिएगा, आपका प्लेट ख़राब नहीं होगा. आप बाद में इसको आराम से निकाल सकते हो फेविकॉल को. वाटर जस्ट लिटिल बिट. ओके एंड यूज़ योर हैंड. इट्स अ बिट मेसी वर्क बट यू विल लव इट व्हेन द आउटकम कम्स. ओके एक बार प्लेट में आ गया. ओके नाउ गाइज व्हाट यू हैव टू डू, ये जो फोटोग्राफ हमारा था, द फोटोग्राफ विच वॉज देयर ऑफ योर फैमिली और योर ओन सेल्फ, जस्ट यूज दिस फोटोग्राफ. सबसे पहले हम इसी को यूज करेंगे. जस्ट आई एम जस्ट चेकिंग इफ माई बॉटल इज ड्राई. या इट्स ड्राई नाउ. सो आई जस्ट पुट दिस द बैक साइड ऑफ दिस ऑन दिस. ओके दोनों साइड. ओके गाइज इज दिस क्लियर? नाउ टेक योर बॉटल. ओके लोअर पार्ट वेयर एवर यू वॉन्ट दिस फोटोग्राफ टू बी फिक्स्ड जस्ट प्लेस इट. या आपको आगे में भी फेविकॉल लगाना है ताकि ये अच्छे से फैल सके और अंदर तक जा सके. फेविकॉल इज़ अ ट्रांसपेरेंट ग्लू, आफ्टर इट ड्राइज आउट वो ऊपर नहीं दिखता है. तो आपको डेफिनेटली इसको आगे भी लगाना है. ठीक है सी गाइस. ओके आफ्टर दिस वील कंटिन्यू. व्हाट आर वी गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू यूज़ द पेपर. अब इतना बड़ा बड़ा नहीं चाहिए मुझे. तो नाउ वन थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड, ये जो कलर्ड पार्ट है इसको आपको पीछे रखना है, ये वाला पार्ट आगे रखना है. तो रैंडमली मैं इस पेपर को कहीं पे भी मैं चिपकाऊंगी. आई हैव स्टार्टेड फ्रॉम हियर. ओके सी जस्ट स्टिक इट एनी वेयर यू वॉन्ट. ओके इज दिस विजिबल? गाइज आई जस्ट डू इट, आप मुझे देखते जाओ.
मैं आपको बताती जाऊंगी. आई एम टेकिंग दिस अल्फाबेट एस एंड ए. माय नेम इज शिल्पा, सो एस ऑन माय साइड. ए फॉर अंकित. Guys, one second. This is not looking that appropriate. I put it here. Guys, ये जो पार्ट है आप इसको हटा सकते हो, बिकॉज फिर वो वाइट पैच जैसा दिखता है. एंड जो बॉर्डर लाइन मैंने बनाया था, मतलब जब हमने कटिंग किया था, तो ये जो बॉर्डर जैसा दिख रहा है, इसको हम ट्राई करेंगे कि हम पेपर से हाइड करते हैं. दिस इज़ अ बिट मेसी वर्क, बट इसका आउटकम बहुत अच्छा आएगा. गाइज, दिस इज़ अ बिट मेसी वर्क, बट आउटकम बहुत अच्छा आएगा. सब कुछ शॉर्ट छोटे छोटे इसमें आप काट के अब आप चिपकाते जाओ जहाँ जहाँ आपको लग रहा है. गाइस, बॉटल इज विजिबल. आप एक के ऊपर एक पेपर भी चिपका सकते हो. जस्ट सी. ओके, गाइज, मैंने नीचे ब्लू वाइट कलर इसलिए किया है बिकॉज ग्लास ट्रांसपेरेंट होता है, तो आप एक कलर का कोटिंग कर दोगे तो वो इफेक्ट अच्छा आता है. यू कैन जस्ट वाइप दिस एक्स्ट्रा ग्लू. जस्ट कीप ऑन डूइंग इट. मैं पेपर सारी जगह नहीं डाल रही हूँ. गाइज, माई ग्लू इज ओवर. पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया. जस्ट सी द थिकनेस ऑल्सो गाइज. ज़्यादा लिक्विड ही मत करिएगा, नहीं तो आपका फेविकॉल टपकता रहेगा ऐसे. सी, दिस शुड नॉट हैपन. थोड़ा मैं बोलूँ तो, अगर हमारे साथ, अगर मेरे साथ कुक कुछ इंडियन मॉम्स जुड़े हैं, तो जैसे चाशनी होती है ना, थोड़ी सी थिक वैसी. Am I visible? Guys, is this visible? See, just see. मैंने papers कहाँ कहाँ चिपकाए हैं. ठीक है, ये थोड़ा सा उठा है, चलेगा, no problem. मैं अभी इसके ऊपर भी कुछ चिपकाने वाली हूँ. ठीक है, now we had this word, building our dreams. So what I can do is just put it here. Building.
गाइज आई के नॉट पुट इट डाउन क्योंकि वो पेपर है, फिर वो ओके रियली सॉरी गाइज सी इज दिस विजिबल गाइज रैंडमली आई एम जस्ट स्टिकिंग द न्यूज पेपर, ऊपर से कलर निकल रहा है, नो प्रॉब्लम, मैं बाद में वापस से कलर कोड डाल दूंगी. गाइज जस्ट चेक, ये जो लाइन है ये थोड़ा सा हमें छुपाना है, तो हम थोड़ा सा ऐसे करेंगे. सी गाइज सॉरी आई जस्ट बैंग दिस. I'll just stick at this part. Guys, just see when I'm sticking. मैं randomly कहीं पे भी stick कर रही हूँ. Paper के ऊपर भी paper डाल रही हूँ. Paper के ऊपर भी paper डालना है आपको. Colored part कुछ भी मत लीजिएगा, मैं इसमें नहीं ले रही हूँ. आफ्टर डूइंग दिस हम कलर्ड पार्ट का इफेक्ट दिखाएंगे आपको कैसे करना है. अभी फिलहाल मुझे इसको सिर्फ कवर करना है. बेसिकली व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू कवर द बॉटल विथ योर न्यूज़पेपर. मैगजीन्स के पेपर थोड़े ग्लेज वाले होते हैं, तो आप वो यूज़ करोगे तो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आएगा. हमारे जो न्यूज़पेपर के होते हैं वो थोड़े से शैबी होते हैं, इतना अच्छा नहीं दिखता है. मैं पहले न्यूज़पेपर के पेपर से सोची थी करूँ, बट वो इतना अच्छा लुक नहीं आ रहा था. अगर आपके पास नहीं है डजंट मैटर, आप ट्राई करने के लिए न्यूज़पेपर यूज़ कर सकते हो. वैसे मैगजीन्स हर किसी के घर में होंगे कहीं ना कहीं, तो जस्ट यूज़ इट. सी गाइस मेरा ऑलमोस्ट सारा पेपर यूज हो गया. गाइस आई होप आई एम क्लियर टू यू गाइस. अगर आपको किसी को भी कुछ भी क्वेरी है प्लीज राइट इट डाउन. इफ पॉसिबल आई विल रिप्लाई टू यू राइट अवे. ये थोड़ा मेसी वर्क है आई नो, बट डेफिनेटली द आउटकम विल बी वेरी ब्यूटिफुल. ठीक है
See guys, I've almost covered in the entire bottle. Few parts are left. I'll do that. Okay. जो मेरे साथ कर रहे हैं आपको बस ध्यान रखना है. आप लेटर्स भी यूज कर सकते हो. मैंने ज़्यादा लेटर्स नहीं यूज किए हैं बिकॉज आई वॉन्टेड टू हाईलाइट एस एंड ए. आप यूज कर सकते हो. अगर आपको अगर सीरीज ऑफ लेटर्स भी दिखाने हैं तो आप वो भी यूज कर सकते हो. वन थिंग ऑल्सो यू कैन डू गाइज, मैंने पेपर फैमिली की, मेरी फैमिली की फ़ोटो मैंने पहले लगा दी. अगर आप चाहो तो पहला पूरा न्यूज़पेपर का भी लगा सकते हो एंड देन आप अपनी फैमिली की फ़ोटो स्टिक कर सकते हो. दैट विल ऑल्सो गो. ओके बट मेरा ये करने का मोटिव था ताकि ये जो साइड्स हैं वो मैं न्यूज़पेपर से ढक सकूं. ओके एंड हियर हम कलर्स से थोड़ा डैब डैब करके उसको ठीक करेंगे. गाइज ये टेक्निक आप कैनवस में डाल सकते हो. ये टेक्निक आप टेबल अपना वो कर सकते हो. ये जो मेरा ड्राइंग टेबल है मैं इसमें भी पेपर आर्ट यूज़ करके इसको ठीक कर सकती हूँ. इसका लुक थोड़ा सुधार सकती हूँ. So guys, we are almost done. Guys, just check this. I hope I'm clear what I did. Okay, so now we have to let this dry it out. I'll just use a dryer right away because मुझे आपको दिखाना है इसके बाद मैं क्या करने वाली हूँ. Guys, I'll be just using a dryer to dry this out. Just use a dryer to dry this out because मुझे आपको दिखाना है इसके आगे का इफेक्ट. तो मैं इसको जस्ट ड्राई करके आपको दिखाती हूँ. गाइस ये ऊपर का कलर निकल गया. इट्स ओके. आप एक दिन पहले भी एक्रेलिक कलर का आउटलाइन करके आप छोड़ सकते हो.
So guys, this is almost done. Okay, yeah, you can just have a look what I'm doing after this. Okay guys, see, this will be a bit sticky, which paper guys are nikling, that's fine. See guys, I'll just show what we did. Okay, just remove everything, we don't need it now. Okay guys, so this is it. Okay, now next, what are we going to do? We are going to take acrylic colors. Okay, my effect is black and gray itself. Agar aapka photograph reddish tone mein hai, like this, see, agar aapka tone reddish tone mein hai photograph, agar, is it visible? अगर आपका फोटो जो फैमिली फोटोग्राफ है, अगर आपके टोन्स अलग हैं, लाइक रेड एंड ब्लैक या ग्रीन एंड येलो, लाइक दिस ग्रीन ब्लू, आप उस कलर्स से, एक्रिलिक कलर्स मैं जिस तरह से यूज कर रही हूँ, आप उस तरह से उसको यूज करिएगा. ठीक है, सी गाइज, आई ऑलरेडी हैव दिस प्लेट डर्टी फॉर माई एक्रिलिक कलर, बट एक्रिलिक कलर्स प्लेट्स में मत यूज करिएगा, बिकॉज ये फिर निकलता नहीं है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू. ठीक है, मैंने यूज कर लिया तो इट्स फाइन विथ मी. And I'm using the same black white. Okay, so I'll just take out my black color. Okay, thoda sa hi nikala maine, and little bit of white. Just keep these brushes aside. Guys, अब हम स्पॉन्ज लेंगे, ओके, एंड जस्ट मिक्स. सी, दिस इज द स्पॉन्ज, ओके, दिस इज द स्पॉन्ज. द स्पॉन्ज जो जिससे हम बर्तन धोते हैं, वो वाला स्पॉन्ज भी चलेगा, सोफा के अंदर जो रहता है स्पॉन्ज वो भी चलेगा, एनी स्पॉन्ज. ओके, जस्ट वी हैव टू गेट दैट इफेक्ट. अब ये स्पॉन्ज हम वाइट एंड ब्लैक, मैंने क्या लिया है, मेरा, मैंने बोला मेरा मेरी पेंटिंग ज़्यादा ग्रेश टोन में है, तो मैं ब्लैक एंड वाइट का ही इफेक्ट ज़्यादा लूँगी. ओके, नाउ सी, थोड़ी थोड़ी जगह, कहीं कहीं जहाँ मुझे लगेगा मैं वहाँ, आई एम जस्ट यूजिंग दिस टू गिव द इफेक्ट. ओके, तो इससे क्या है, हर जगह न्यूज़पेपर ज़रूरी नहीं है मुझे दिखाना, तो मैं थोड़ा सा लाइक दिस पार्ट. मैंने बोला अगर आपका ड्रेस टोन रेड है या और कोई अलग टोन है, आप उससे इफेक्ट दोगे तो वो और उभर के आएगी आपकी पेंटिंग. जस्ट चेक, मैं थोड़े से अपने इधर भी डाल रही हूँ, इससे क्या है, ये फोटो मर्ज दिखेगा. ये जो फोटोग्राफ है जो अभी अलग अलग दिख रहा है, मैं जो ये इफेक्ट दिखाऊंगी तो इससे जो है ये फोटो मर्ज दिखेगा. ओके, जस्ट सी, यहाँ पे जो अलग अलग दिख रहा है ये मैं इसको मर्ज करने वाली हूँ. थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा है मुझे, बट इट्स फाइन, आई डू इट, आई ट्राई टू डू इट. सी गाइस, फेस पे ना आ जाए ये, मैं थोड़ा सा अपने साइड रख के थोड़ा सा करती हूँ ताकि वो खराब नहीं हो.
guys, wait, see. मैं सिर्फ हल्का हल्का ही करूंगी, मैं सब जगह नहीं करने वाली, सिर्फ जो जो एजेस हैं थोड़ा थोड़ा। मेरा ये फोटोग्राफ थोड़ा सा यहाँ से कट था, अगर आपका और अच्छा फोटोग्राफ क्लियर है, ये फोटोग्राफ मेरा थोड़ा कट था दिस पार्ट, अगर आपका और क्लियर फोटोग्राफ है तो वो और अच्छा लगेगा। We can highlight this S and A, okay? Just highlight it and A. Guys, यहाँ पे A मेरा थोड़ा सा paper आ गया, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा acrylic colors से color कर सकती हूँ. You can even use marker, but use it only after it dries out, okay? अभी marker pen ठीक से use नहीं हो पाए. See guys, am I clear what I did today? See, I'm giving it a rug look. मैं नीचे की तरफ थोड़ा सा और बेस ब्लैक से कर रही हूँ एंड थोड़ा सा स्मोकी इफेक्ट दे रही हूँ. गाइज मैं ये कलर डैप करके कर रही हूँ, एक ही स्पॉन्ज से कर रही हूँ, ताकि मेरे पास जो शेड है वो बना रहे. Just check this, guys. Is this looking beautiful? अब आप ऊपर की तरफ जो आपका है, आप ऊपर भी स्मोकी इफेक्ट दे सकते हैं. Guys, so here it is. We are almost done. So guys, just check. I'll show it to you. Okay. ये पेपर थोड़ा सूखा नहीं शायद नीचे से, इसलिए ऐसा हो रहा है. अदरवाइज जस्ट चेक दिस. सी गाइज, सी the end result looks so beautiful. See guys, the end result looks so beautiful. I hope you guys liked my session. Just see. I hope you liked it. Okay. See these letters which I told you to take, कितना अच्छे से उभर के आ रहा है, and this smoky effect you can give, okay? See, so guys, this was it. This you can do it using normal newspaper. I thought many people might not be having decoupage paper, इसलिए मैंने ये tissue या magazine paper से मैंने आपको decoupage की technique बताई है. इवन यू कैन, अगर आपके पास डेकोपेज पेपर है तो आप ये बना सकते हो. इवन सी इट लुक्स सो ब्यूटिफुल. और मैंने आपको बोला था कुछ डेकोरेटिव आइटम्स आप अपने पास रखो, तो सी दिस इज इट. ओके एंड वन मिनट, आई जस्ट शो यू हाउ ब्यूटिफुल इट लुक. Just check this. Okay.
black and white, just use a colorful decorative stuff. See guys, this has become a beautiful decorative piece. Isn't it looking beautiful? Okay, so this was it guys, the decoupage art which I taught you. This was few art which I did. I already showed it to you. See, this was done using decoupage papers. I'll show you a few decoupage papers and how it can be used. Guys, in market we get these. Someone was asking me regarding the tissue paper. I'll just keep this aside, okay? Someone was asking me about the tissue paper. Yes, these are the tissue papers which you can use. These are also known as decoupage papers. See, these papers have three layers. I'll show you how. See, the first layer. These papers have three layers, guys. See, can you see? These have three layers. Just remove these two layers. Just use this part, the colorful part, directly on your bottle after you put that glue Mod Podge. See, for generally for decoupage art, people use Mod Podge glue. But it's a bit expensive. अगर आपको किसी को gift करना है तो आप घर पे Mod Podge बना सकते हो. Like I did using Fevicol. आप Fevicol लो, उसमें simply पानी मिलाओ. तो same thing you can do. You can use your napkin papers or this decoupage papers. आप Fevicol लगा सकते हो कोई भी. जैसे आपको अगर paper में लगाना है या canvas में लगाना है, तो simply आप पहले acrylic colors या poster, जो भी कलर्स यूज कर सकते हो करते हो, उससे उसका बैकग्राउंड बना लो. लाइक इसमें मुझे पिंक एंड वाइट का शेड ज़्यादा दिख रहा है, तो अगर मैं इसको वाइट के ऊपर डालूंगी तो इसका इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आएगा, राइट? तो मैं इसका बैकग्राउंड वाइट रखूंगी. आई जस्ट पुट वाइट एक्रेलिक कलर्स एट द बैकग्राउंड ऑफ दिस एंड मैं इसको फिर अपने फेविकॉल के थ्रू इसको चिपकाऊंगी. बट द थिंग इज दैट वन मोर आई विल टेल यू, ये जो चीज़ है इसके भी एजेस हैं, तो हमें इसको अपने फ्री हैंड से इसको पहले टेयर अप करना होगा. तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आप सिंपली एक ब्रश लो, ठीक है, पानी में डिप करो एंड इसको एक अनयूनिफॉर्मली वे में पानी डाल के इसको पहले आप कट कर लो. सी सी कैन यू सी, तो ये जब आप पेपर चिपकाओगे ना तो वो अलग से वो लाइनिंग वाली साइड्स नहीं दिखेगी. ओके, सो दिस वे यू कैन पुट योर decoupage paper on any medium and use the decoupage art. So hope guys everyone enjoyed it. So these were few of my arts which I did using tissue. Can anyone just click a photo and send it to me? Yeah. Okay guys, thank you for joining me live. So tomorrow again we are going to come live and we'll be having easy paper arts, okay, as Mother's Day is very near. Today is 8th, I guess. Yeah, so on 10th it's Mother's Day, a day for your mother. So I'll show you few paper arts जिससे आप उनको गुलदस्ता बना के दे सकते हो. And अभी बाहर सब फ्लावर वेंडर्स बंद हैं, तो घर बैठ के फ्लावर बना के आप अपनी मॉम को प्रेजेंट कर सकते हो. तो उससे अच्छा गिफ्ट क्या होगा, यू कैन गो एंड मेक दीज आर्ट्स फॉर योर मॉम. तो there are few tips which I'll be giving you tomorrow again for Mother's Day special. So be ready with paper arts. You just need to have colorful papers with you, scissor, a tape and Fevicol. Okay, so see you all tomorrow. Hope you enjoyed my session. Love you and keep painting, keep crafting. Bye.